नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है जीके इन हिंदी में। आज हम इस वीडियो में रासायनिक पदार्थ, व्यापारिक नाम और उनके रासायनिक सूत्र के बारे में देखेंगे कि किसका क्या व्यापारिक नाम और रासायनिक सूत्र होता है। तब शुरू करने से पहले जिन्होंने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जाकर प्रेस करें ताकि हमारी तरफ से किसी प्रकार का कोई वीडियो हो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट करें। तब शुरू करते हैं। साधारण रसायन पदार्थ है साधारण नमक सोडियम क्लोराइड, उसका सूत्र है NaCl। बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3। धोवन सोडा सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 × 10H2O। कास्टिक सोडा सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH। चिली साल्ट पिट सोडियम नाइट्रेट NaNO3। सुहागा बोरेक्स Na2B4O7 × 10H2O। सोडा एस सोडियम कार्बोनेट Na2CO3। ग्लोबल साल्ट सोडियम सल्फेट Na2SO4 × 10H2O। हाइपोस सोडियम थायोसल्फेट Na2S2O3 × 5H2O। माइक्रोकास्टिक लवण सोडियम अमोनियम हाइड्रोजन सल्फेट NaNO4 + HPO4। फिटकिरी पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट K2SO4 Al2SO4 3 × 24H2O। लाल दवा पोटेशियम परमैंगनेट KMnO4। कास्टिक पोटास पोटेशियम हाइड्रोक्साइड KOH। सोरा पोटेशियम नाइट्रेट KNO3। नाइटर पोटेशियम नाइट्रेट KNO3। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है रासायनिक क्रोम एलन पोटेशियम क्रोमियम सल्फेट K2SO4 Kr2SO4 3 × 24H2O। विरंजक चूर्ण ब्लीचिंग पाउडर CaCO3 × Cl CaCO3 × Cl। चूने का पानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaOH 2। जिप्सम कैल्शियम सल्फेट CaSO4 × 2H2O। प्लास्टर ऑफ पेरिस कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट CaSO4 × ½ H2O। चौक कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। बिना भुजा हुआ चूना कैल्शियम ऑक्साइड CaO। चूने का पत्थर कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। संगमरमर कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। हाइड्रोलिथ कैल्शियम हाइड्रा CaH2। नौसादर अमोनियम क्लोराइड NH4Cl। नौसादर अमोनियम क्लोराइड NH4Cl। लाफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड N2O। लिथ्रोज लेड ऑक्साइड PbO। गैलेना लेड सल्फाइड PbS। लाल सिंदूर लेड पर ऑक्साइड Pb3O4। सफ़ेद लेड बेसिक लेड कार्बोनेट Pb2PbCO3 × PbOH 2। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।